जो भी लोग खांसी से परेशान रहते हैं, सूखी खांसी हो, गीली खांसी हो, किसी भी प्रकार का खांसी हो, पुराने से पुराने खांसी की समस्या से परेशान रहते हैं, उनके लिए होम्योपैथ में एक स्पेशल ड्रॉप है ओशियन कंपनी का रेस्प एच ड्रॉप का प्रयोग 15 बूंद दवा आधे कप पानी में डाल करके सुबह दोपहर शाम प्रयोग करने से पुराना खांसी ठीक हो जाता है। चाहे सूखा खांसी हो चाहे गीला खांसी हो, आसानी से ठीक हो जाता है। बहुत ही शानदार मेडिसिन है।